डाउन ZVKS प्लस KC स्पेशल ट्रेन 8209 के साथ जिसका डिपार्चर हुआ है सनावा ये लूप लाइन से। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज अगेन मैं हमेशा की तरह किलोमीटर नंबर 55 पे मौजूद हूँ 1 to 9 आपके वेट में। और 1 to 9 के साथ लोकोमोटिव आ जा रहा है HPU 208078 80 78 80 30 80 78। ये तो आपको अच्छे तरीके से पता है कि मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, लेकिन ये हर दूसरे दिन जो है ये दोनों इंजन आ जाते हैं क्योंकि परमानेंट लिंक पर चल रहे हैं। तो गुजारा तो फिर करना है ना, गुजारा कर रहे हैं फिर। तो 80 78 1 to 9 के साथ आ जा रहा है। मुल्तान से कुंजे तक वर्क करेगा। और पहले इसकी 4 मोटरें थी, अब इसकी मोटरें जो हैं वो 6 कर दी गई हैं।
यानी अब ये 6 ट्रैक्शन मोटर्स पर वर्किंग कर रहा है। और कल रात मैंने 130 राउंड की स्पीड चेक की है 78 के साथ जब आई है, मैं देखने आया था कल रात। तो कोटादू और सनामा के दरमियान ट्रेन की स्पीड थी 96, ठीक है, 96 की स्पीड थी। और 12 मिनट्स में के सफ़र में इंजन जो है 96 की स्पीड पिक कर गया है। तो 6 पहले 4 मोटरें थी, इस वक्त 4 मोटरों पर इतनी स्पीड पिक ना कर सकता। इसकी मोटरें अब 6 की गई हैं, तो ये भी अब टॉप ट्रेंड में आ गए, यानी स्पीडी लोकोमोटिव्स में इसका नाम है बस 77 का। यानी पाकिस्तान रेलवे के पास लोकोमोटिव्स काफ़ी स्पीडी लोकोमोटिव्स हैं पड़े, लेकिन मजबूरी ये है कि इनकी स्पीड चेक नहीं की जा सकती, क्योंकि पाकिस्तान में ऐसे कोई रेलवे ट्रैक नहीं है जहाँ पर इतनी स्पीड जो है इंजन की, यानी कि जितनी स्पीड है उतनी स्पीड से उसको चेक किया जाए ये कितनी स्पीड तक भागता है। वैसे तो पाकिस्तान रेलवे के जितने भी लोकोमोटिव्स हैं, यानी जो न्यू हैं GU40, ZCU30, ZCU20 या HGMU30, इनकी स्पीडोमीटर पर स्पीड जो लास्ट रेंज है वो 120 है, ठीक है। तो 120 की स्पीड में अभी मैंने थोड़ी देर पहले ट्रैकर चेक किया है 9 अप इलामा कवाल एक्सप्रेस को। तो लियाकतपुर और फ़िरोज़ा रेलवे स्टेशन, यानी जो खानपुर साइड पर है, रोडी साइड ML1 पर, लियाकतपुर और फ़िरोज़ा के दरमियान ZCU30 6323 के साथ थी 9 अप इलामा कवाल एक्सप्रेस, और उसकी स्पीड थी 120 किलोमीटर पर आवर। तो मैंने जब देखा मैं तो हैरान हो गया हूँ यार, ये पाकिस्तान में आज 120 की स्पीड से ट्रेन चल रही है, ये कैसे हो सकता है। तो मैं ख़ुद भी हैरान हूँ। मैंने फिर ग्रुप में फ़ौरन जो है मैसेज किया, मैंने पता कराया कि यार आज ये 9 अप के साथ पावर कौन सी है। मैंने सोचा देखूँ सही कि 120 की स्पीड से जो ट्रेन चल रही है, तो पावर तो मैंने सोचा कि GU40 होगी, ये 90 वाली पावर। लेकिन जब उस भाई ने बताया कि ZCU30 है, मैंने कहा ZCU30 120 की स्पीड में भाग रहा है एक्सप्रेस ट्रेन के साथ। उन्होंने कहा कि आपको क्या पता है ZCU30 के बारे में, ये जो है पाकिस्तान रेलवे के दूसरे पावरफुल लोकोमोटिव हैं GU40 के बाद। तो फिर मैंने नंबर कंफर्म करवाया कि इंजन था कौन सा जो 120 की स्पीड से एक्सप्रेस ट्रेन जिससे चल रही थी। तो फिर पता चला है कि ZCU30 6323 जो है वो आज 9 अप इलामा कवाल एक्सप्रेस से लीड कर रहा है। तो ट्रैकर के मुताबिक उसकी स्पीड जो है 120 किलोमीटर पर आवर थी कुछ देर पहले। तो कहने का मतलब है कि ट्रैक भी हैं मेन लाइन पर, जो रोडी से सम्मा सट्टा तक ट्रैक है, ये सारा मजबूत ट्रैक है। इधर से अब जब 120 की स्पीड में जो है ट्रैक बर्दाश्त कर गया ट्रेन की, तो 130 तक भी जा सकती है, ठीक है। 130 तक अभी मेरे ख्याल में किसी ड्राइवर ने जो है ये 130 की स्पीड का रिस्क लिया नहीं होगा पाकिस्तान में, जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है। मुश्किल वाली बात है। इनकी हाईएस्ट स्पीड पाकिस्तान में ट्रेनों की ज़्यादा से ज़्यादा हाईएस्ट स्पीड मेरे ख्याल में यही 120 किलोमीटर पर आवर होगी, जो कि आज ड्राइवर ने ट्रेन चला के साबित कर दिया है कि पाकिस्तान में भी ऐसे लोकोमोटिव हैं जो 120 की स्पीड तक जाते हैं। तो हो सकता था कि इससे भी ज़्यादा स्पीड इंजन पिक करता, लेकिन मेरे ख्याल में इतना अच्छा ट्रैक भी नहीं है कि 120 से ज़्यादा स्पीड 130 तक बर्दाश्त कर जाता। तो अब ये जैसे ये वाला ट्रैक है, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इधर अगर 120 पे चले तो मेरे ख्याल में बोगियाँ पटड़ी भी टूट जाएगी और बोगियाँ भी कहीं दूर जाके गिरेंगी अगर इस ट्रैक पर 120 की स्पीड से ट्रेन चलाई जाए। तो ये ट्रैक जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, ये जो दिखा रहा हूँ मैं ट्रैक आपको, ये ज़्यादा से ज़्यादा अगर बर्दाश्त कर भी जाए तो 95 तक बर्दाश्त कर जाएगा एक्सप्रेस ट्रेन पर, यानी 95 की स्पीड ये ट्रैक जो है बर्दाश्त कर जाएगा। इससे ज़्यादा जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है तो मुश्किल वाली बात है, फिर डिरेलमेंट के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। अगर इस ट्रैक पर ट्रेन जो है 95 से ज़्यादा चली जाए और गुड्स ट्रेन जो है वो 70 तक चली जाए इस ट्रैक पर, तो कन्फर्म चांसेस हैं कि गाड़ी जो है डिरेल हो जाएगी। बाकी मेन लाइन पर तो गुड्स ट्रेन 90 की स्पीड में भी चलती हैं, जिससे सेक्शन का मैंने अभी आपको बताया ML1 सेक्शन खानपुर से सम्मा सट्टा तक तो ट्रैक बहुत ज़्यादा मजबूत है। इधर से मैंने कई दफ़ा देखा है गुड्स ट्रेनें जो दाऊद खेल कोल ट्रेनें आती रही हैं कुछ अर्सा पहले, तो उनकी मैं स्पीड ट्रैक चेक करता ट्रैकर पर 85 तक भी चलती थी, ठीक है। खानपुर से सम्मा सट्टा तक ट्रैक जो है आउट क्लास ट्रैक है, बहुत ही मजबूत ट्रैक है। तो इसी वजह से आज खानपुर और सम्मा सट्टा के दरमियान 9 अप की स्पीड जो है 120 किलोमीटर पर आवर थी। तो आज उस ड्राइवर ने ट्रेन चला के साबित कर दिया है कि पाकिस्तान में भी ऐसे पायदार इंजन मौजूद हैं अभी तक जो कि इतनी स्पीड पे कर सकते हैं। तो ZCU30 6323 ने आज जो है रिकॉर्ड कायम कर दिया है 120 की स्पीड से चल के। तो बाकी ये जो सेक्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ ये वाला, तो ये मेरे ख्याल में बस 50-60 की स्पीड बर्दाश्त करता रहे तो काफ़ी है। इसी हालत आपके सामने है। तो 1 to 9 अब सामने आ चुकी है, लाइट सीजी वाला है। तो देखते हैं 80-78 के साथ।
129 अफ्ताल एक्सप्रेस अब सनाम लेवल क्रॉसिंग करीब अप्रोच कर रही है। तो आज भी इसकी वीडियो मैं जो है थोड़ा आउटसाइड बनाऊंगा, जहाँ से सारी ट्रेन आपको क्लियरली आती हुई नज़र आएगी। ये सामने ट्रेन आ रही है, आप देख सकते हैं। तो इस जगह से देखेंगे 129। आज पहले भी काफ़ी सारी वीडियोस मैंने इस जगह से बनाई हैं। फाटक सामने आपको नज़र आ रहा है, बंद है ट्रेन के लिए। और ये सामने आ रही है 129 80-78 के साथ। पहले ये 4 मोटरों पर था, तो अब इसकी मोटरें जो है वो पूरी कर दी गई हैं। 6 मोटरें 8 नाच। तो अब ये टॉप स्पीडी लोकोमोटिव बन गया है पाकिस्तान रेलवे का कुंदिया शेड का। इसके अलावा दो जो लोकोमोटिव पहले आते थे इस सेक्शन पर 80-50 लेंथ पर आते थे, 80-50 80-47, वो सारे गायब हैं काफ़ी अर्सा से।